ये देखो हमारा बुफे होता है ब्रेकफास्ट, दुबई का ब्रेकफास्ट है। और वेज फ्राइड राइस, फीटर्स, ब्रोकली फीटर्स, मेंदू वड़ा और मसाला डोसा, सांभर, कचौड़ी, बम्बई स्टाइल सैंडविच और बर्मसली। इधर आ जाओ नॉन वेज, ये बफल्स होता है हमारा। और ये हमारे चिकन आते हैं, इतना प्यारा कलर। और ये बेकन है, टर्की बेकन।